हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। 5 AM ब्लॉग का आज है 24वां दिन। हम सारी प्रक्रिया करके अब जा रहे हैं ग्राउंड की ओर। दोस्तों, ठंडा भी उतनी लग रही है। एक दिन की वीडियो नहीं आएगी क्योंकि एक दिन का ऑफ रख लिया था हमने, क्योंकि पैर में ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई थी। आज करेंगे थोड़े अच्छे तरीके से वर्कआउट, जिससे कि डेली रूटीन में वर्कआउट करने से क्या फ़ायदा है मैं आपको ये बताता हूँ। शुरुआत में हमसे कुछ ही डिप्स लग पाती थी, सपाटे भी, हनुमान दंड भी कुछ ही लग पाती थी, पर हम अब 50 लगभग एक बार में 50 लगा सकते हैं आराम से। तो गाइस, शुरू में तो किसी से 1500 नहीं लग सकती एक साथ ही। 1500 जितनी भी रोज़ प्रैक्टिस करने से लगती है। हम आपको पूरा इस वीडियो के माध्यम से दिखाएंगे कि 1000 किस तरीके से लगेगी, तो बॉडी भी बदल के दिखाएंगे। तो मिलते हैं कुछ देर में। तो दोस्तों, सबसे पहले हमने लगाई 15 मिनट रनिंग के बाद हमने लगाए 100 मीटर के शूट। तो पहला शूट मैंने अपने पार्टनर के साथ लगाया। इसके बाद फिर हमने अकेले ही शूट लगाया क्योंकि उसके पैर में तो कोई प्रॉब्लम हो गई थी। दूसरे शूट के बाद अब आते हैं हम तीसरे शूट की ओर। टोटल हमने 3 शूट लगाए। दोस्तों, रनिंग हो चुकी है हमारी कंप्लीट, और आज हमने 100 मीटर के 3 शूट लगाए। इसके बाद जा रहे हैं वर्कआउट करने। मिलते हैं आपको थोड़ी देर में। आज हमारे साथ ही बच्चा भी आया है साइकिल लेके अपनी। मिलते हैं कुछ देर में। ये कोट इसलिए नहीं उतारा कि उतार देंगे तो फिर ये ठंडा हो जाएगा, क्योंकि हवा चल रही है आज बहुत तेज़, तो उतारने कोई मतलब नहीं है। मिलते हैं आपको थोड़ी देर में। तो दोस्तों, सबसे पहले हमने अपनी कमर को हिलाया, इसके बाद गर्दन को रोटेट किया, इसके बाद गर्दन को अप एंड डाउन किया। अप एंड डाउन के बाद हमने थोड़ी देर बॉडी को रिलैक्स किया। इसके साथ ही हम करते हैं एक्सरसाइज की शुरुआत। तो सबसे पहले हमने की जंप के बाद हम करते हैं जंपिंग जैक्स। आज हमारे साथ ये क्यूटी पाई सा बच्चा भी साथ में कर रहा है और बहुत अच्छे से कर रहा है। दोस्तों, जंपिंग जैक को हम पहले से और बेटर तरीके से करने की कोशिश कर रहे हैं। आज रेपिटेशन लिए थे 40 से 50। इसके बाद ही हम करते हैं हाई नी के रेपिटेशन हमने लगभग 40 से 50 लिए हैं। हाई नी को करते समय थोड़ी प्रैक्टिस ज़रूरी है, क्योंकि शुरुआत में तो हमसे हाई नी होती भी नहीं थी, अब अच्छे से होने लग गई है। तो प्रैक्टिस करेंगे तो होगी हर चीज़। इसके बाद ही हम करेंगे क्रॉस टो टच। इसके हमने 50 से 60 रेपिटेशन किए थे पहले से बेटर तरीके से। तो डेली करने से और अच्छे तरीके से एक्सरसाइज परफॉर्म की जा सकती है अगर आप डेली करेंगे तो डेली करने के फ़ायदे बहुत सारे हैं कि आपको एक्सरसाइज करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, मज़ा आने लगेगा। इसके बाद करते हैं हम सिंगल लेग स्ट्रेच आउटसाइड। सिंगल लेग स्ट्रेच के हमने लगभग 40 रेपिटेशन किए हैं। इसके बाद ही हम करेंगे बोथ लेग स्ट्रेच इनसाइड। इसके हमने लगभग 20 से 30 रेपिटेशन लिए हैं, और ये थोड़ी अच्छे तरीके से नहीं हुई है। कोई नहीं गाइस, चैनल में बने रहें, आपको बाद में बताएंगे किस तरीके से अच्छी तरीके से। फिर इसके बाद हम करते हैं प्लैंक जंप।
इसके हमने लगभग 20 रेपिटेशन लिए हैं। इसके बाद हम करेंगे हनुमान दंड। हनुमान दंड के आज हमने किए हैं लगभग 55 रेपिटेशन। पहले से अच्छे तरीके से हो पा रही है अब ये, और हम हर 2 दिन में 2 रेपिटेशन इंक्रीमेंट कर पा रहे हैं, और ये बहुत बेटर तरीके से हो रही है। डेली का करने का फ़ायदा ये होता है दोस्तों। इसके साथ ही हनुमान दंड को कंप्लीट करते हुए हम जा रहे हैं सपाटे की ओर। आज हमने लगाए लगभग 25 से 30 सपाटे। तो दोस्तों बीच में हमने सपाटे लगाने बंद कर दिए थे, पर अब आपको दिखाएंगे कि सपाटे इंक्रीमेंट किस तरीके से हम कर रहे हैं। तो कल की वीडियो में हम लगाएंगे लगभग 50 सपाटे एक साथ। इसके बाद हम लगाने वाले हैं पेट की एक्सरसाइज। तो सबसे पहले हमने लगाई सिटअप्स। इसके हमने 30 से 40 रेपिटेशन लिए हैं। इसके बाद करेंगे हम अंडर लेफ्ट किक। पैर को इस तरह करेंगे हम। तो दोस्तों ये है हमारा आज का पेट का वर्कआउट। इसी के साथ ही हम पेट की कुछ चुनिंदा एक्सरसाइज करके पेट के वर्कआउट को एंडिंग की ओर ले जाते हुए और अच्छे तरीके से हम इसमें चेंज लाएंगे। हर दिन कुछ अच्छा करने की कोशिश करेंगे और अच्छे तरीके से आपको बताएंगे और दिखाएंगे कि किस तरीके से हम अपने पेट को कम करते हैं। इसी के साथ हमारी एक्सरसाइज हो गई कंप्लीट। थोड़ी देर भगवान को याद किया। देखो दोस्तों आज निकला है बहुत दिन बाद सूरज, वो भी इतना ही। दोस्तों आज की एक्सरसाइज हो गई हमारी कंप्लीट और हम जा रहे हैं अब घर की ओर। आज हम दातुन नहीं करेंगे क्योंकि देखते हैं रास्ते में मिलती है कि नहीं मिलती। मिलते हैं। तुम्हें एक जादू दिखाता हूँ। इधर की साइड नहीं है ना धुंध बिल्कुल भी। अब देखना तुम, आगे है धुंध। ये देखो गाइस कितनी तगड़ी धुंध पड़ रही है। पीछे की साइड धुंध नहीं है पर आगे की साइड धुंध है। ये हम घर की तरफ जा रहे हैं। ये देखो ये जादू कैसा हो गया भाई, धुंध कहाँ से आ गई इतनी तगड़ी भाई देखो। तो दोस्तों आज नीम की नादुन नहीं तोड़ी आज। इसी के साथ ही हम इस व्लॉग को करते हैं एंड की ओर। तो मेरा व्लॉग आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले दिन अगले मोटिवेशन के साथ। बाय बाय।